हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। अपने चैनल प्रिया की रसोई में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बालूशाही बनाऊंगी जो सबके घर पे दिवाली पे बनती हैं और बहुत झटपट बन जाती हैं। यहाँ पे मैंने 1 कप मैदा लिया है, इसी से मैंने 1 कप मैदा नापी है। और यहाँ हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। नमक से बालूशाही का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ थोड़ा सा 1 पिंच यहाँ पर मैं सोडा ऐड कर दूँगी, मीठा सोडा खाने वाला। आप बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हो। और यहाँ पे थोड़ा सा हम फ्रूट कलर डालेंगे। कलर के लिए ऑरेंज कलर यहाँ ले रहे हैं। को भी मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा हम मोहन डालेंगे। मैंने यहाँ 2 बड़े टेबल स्पून के लगभग मैंने यहाँ पे ऑयल लिया है। इसको मिक्स कर लेंगे और पानी से थोड़ा थोड़ा डाल के इसको हम डो इसका तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा डाल के हम डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ तैयार हो चुका है। अब हम छोटी छोटी गोली लेंगे, पेड़े जैसा बनाएंगे और इसमें फिंगर से ऐसे होल कर देना है। ऐसे हमें सारी बालूशाही एक एक करके बना लेंगे। सारी बालूशाही हमें बना लेनी है। मेरी सारी यहाँ पे बालूशाही बन के तैयार हो गई। मेरे 1 कप से इतनी बालूशाही बनी है। और मैंने कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में ऑयल डाला। ऑयल को गरम नहीं किया है बहुत ज़्यादा, मुझे मीडियम ही रखना है फ्लेम। अब इसमें हम एक एक करके सारी बालूशाही डाल देंगे। और अब मुझे इसको फुल गैस पे मुझे नहीं पकानी है। इसमें हमें गैस का फ्लेम धीमा ही रखना है। ये अपने आप फूल के ऊपर आ जाएंगी, तब हमें गैस का फ्लेम हाई रखना है। तब मुझे हाई फ्लेम पे पकाना होगा जब ये ऊपर आ जाएंगे। अब देखो फूल रही हैं धीरे धीरे। यहाँ हम चाशनी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ मैंने फ्राई पैन ले लिया है। 1 कप मैंने मैदा ली थी। यहाँ पे मैंने 1 कप चीनी ले ली है। ज़्यादा चीनी मैंने नहीं ली क्योंकि फिर बर्बाद होती है। इसमें थोड़ा सा हमने पानी डाला है। इसको हम चलाएंगे, इसकी चाशनी तैयार करेंगे बालूशाही को पक देने के लिए। यहाँ पे गैस का फ्लेम मैंने हाई कर लिया है। इसको अच्छे से पकाएंगे। यहाँ चाशनी भी बन चुकी है। चाशनी भी बन के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पे हम इलायची पाउडर थोड़ा सा डाल देंगे। बालूशाही ये पक चुकी है अच्छे से। अब इनको हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे। पक चुकी है बालूशाही। ये देखो कलर कितना अच्छा आया है। सारी बालूशाही हम निकाल लेंगे इस तरीके से। जो मेरी थोड़ी सी बालूशाही बची थी पकने के लिए, उसको भी हम ऐसे जैसे ये पकाई है वैसे वो भी पका लेंगे। बालूशाही ठंडा होने के लिए मैंने रख दी है। देखो बालूशाही कितनी अच्छी बालूशाही बनी है। अब हम चाशनी में बालूशाही को डाल देंगे इस तरीके से। उलट पुलट के सब में बालूशाही मिल जाए। देखो मेरी बालूशाही तैयार है। देखो कितनी अच्छी बनी है, सॉफ्ट बिल्कुल।
बहुत टेस्टी थी। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। चैनल बनाया, चैनल सब्सक्राइब। थैंक यू।